हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं पपाया के कोफ्ते। ये बहुत ही स्वादिष्ट स्नैक है जो आप लोगों को पसंद आएगा। इसके लिए लिया है मैंने एक रॉ पपाया जो मेरे घर के गार्डन में ही लगा हुआ था, 1 कप बेसन और थोड़ी सी धनिया और हरी मिर्ची। सबसे पहले हम पपाया को छील के साफ़ करके उसके बीज निकाल के इस तरह किस लेंगे। उसके बाद हम उसमें बेसन जो है छान कर डाल देंगे। इसमें फिर हम 1 स्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 स्पून हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक इसमें ऐड कर दीजिए। इसके बाद थोड़ा सा धनिया पाउडर भी ऐड कर दीजिए। और मसालों में हम थोड़े से इसमें जीरा, ताकि ये डाइजेशन के लिए अच्छा रहे, और अजवाइन इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद बिल्कुल ज़रा सी हींग जो है इसमें कूट के डाल दीजिए। और थोड़ा सा टेस्ट देने के लिए इसमें मैंने 1 स्पून अमचूर पाउडर भी डाला है। अब बैटर में हल्का सा पानी डाल के, बिल्कुल ज़रा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आपका बैटर कुछ इस तरह तैयार हो जाएगा। इसके बाद इसमें हमारा धनिया और हरी मिर्ची काट के डाल दीजिए। उसके बाद कढ़ाई पे तेल गरम करने के लिए रखिए, और जब तेल गरम हो जाए तो बैटर के कुछ ऐसे पकौड़े के शेप में बनाकर डाल दीजिए। इसको 1 से 2 मिनट के अंदर ही पकना स्टार्ट हो जाएगा। बस निकालिए और सर्व करिए। थैंक यू। और हाँ, लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा।